हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका इंडिया टेक्निकल इंस्टीट्यूट में। जैसा कि आप देख सकते हैं, यहाँ देखिए स्टूडेंट्स अभी प्रैक्टिकली वर्क करते हुए आप देख सकते हैं। अभी ई रिक्शा में देखिए यहाँ पे अभी रिपेयरिंग का वर्क कर रहे हैं, पूरी तरह से प्रैक्टिकली वर्क करते हुए। चलिए जानते हैं इनसे कि अभी क्या कर रहे हैं आप इसमें। अच्छा, क्या कर रहे हैं आप इसमें? ट्रेसिंग कर रहे हैं। अच्छा, तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे अभी स्टूडेंट ट्रेसिंग करते हुए पूरी तरह से प्रैक्टिकली इसमें अभी फॉल्ट चेक करेंगे इसमें। और वहाँ पे आप देख सकते हैं कि स्टूडेंट शोल्डिंग का वर्क करते हुए। अगर आप भी AC PCB या फिर ई रिक्शा का प्रॉपर चिप लेवल कोर्स सीखना चाहते हैं तो हमारे दिए गए नंबर पर कॉल कर सकते हैं और ज्वाइन कर सकते हैं इंडिया टेक्निकल इंस्टीट्यूट।